मैन ऑफ द मैच रमीज भाई, बहुत आला रमीज भाई को रन आउट। अरे अरसलान रमीज भाई आउट और जैन की पहली ही बॉल पे विकेट। अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में आप सबको खुश आमदीद। भाई आज है सैटरडे नाइट और सैटरडे नाइट हमारा होता है इंडोर क्रिकेट। तो भाई लोकेशन हमारी सेम है जहां हमने लास्ट टाइम खेला था और यहाँ आपकी बाइक की परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी रही थी। तो आई होप कि आज के दिन भी परफॉर्मेंस अच्छी रहे और लोकेशन सेम है और बट टीम जो है इस दफ़ा हमारी जो है वो चेंज है। भाई इस दफ़ा क्या लगता है? इंशाल्लाह हम जीतेंगे। पिछले 2 सैटरडे तो हम लोग जीत रहे हैं, इस सैटरडे क्या उम्मीद है? इंशाल्लाह हम इस तरह से खेलेंगे कि वन साइडेड होके खेलेंगे इंशाल्लाह। और हमारी साइड जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। बैटिंग बॉटिंग तीनों डिपार्टमेंट्स में हम खेलने वाले हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हौसले बहुत बुलंद है। तो इंशाल्लाह हम जीतेंगे। भाई कैप्टन क्या बना? जीतोगे हारे होंगे बताओ यार। ऑब्वियसली टॉस तो हम हारते हैं। मैच नहीं करने मैच हम जीतेंगे। टॉस हो गया है भाई और टॉस हम लोग हार गए। आज पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि प्रॉपर टाइम से आए हम लोग और टॉस हो गया, टॉस हम लोग हार गए। जिशान भाई ने बोला टॉस हम लोग हारते हैं एज़ यूजुअल और बट मैच जीतते हैं। तो भाई पिछले कंसेक्यूटिव सैटरडे से 2 सैटरडे से हम लोग जो है वो सीरीज़ जीत रहे हैं। ये हमारा तीसरा सैटरडे है कि जब से क्रिकेट हमने ये इंडोर स्टार्ट किया। तो आज तीसरा सैटरडे है। अब आज देखते हैं कि भाई क्या सीन है, आज भी हम सीरीज़ जीतते हैं या नहीं जीतते। तो चलो भाई जनाब, पहले मैच में हो गया बंद। हमने जो माइक्रोफोन लगाया हुआ था तो उसकी बैटरी हो गई लो, पूरा मैच हो गया ख़त्म और हमें आवाज़ ही पूरी एंड में पता चला कि भाई आवाज़ तो आ ही नहीं रही। बट खैर पहला मैच जो है हम लोग हार गए भाई, सीरीज़ का पहला मैच हार गए। बट अभी भी रहता है। तो ये दूसरा मैच शुरू हो रहा है, दूसरे मैच का टॉस और हमारे पास आई है बॉलिंग। तो दूसरे मैच का स्टार्ट है और हम कर रहे हैं बॉलिंग। बॉलिंग करेंगे रमीज़ भाई। बॉलिंग कौन कर रहा है? रमीज़ भाई कर। हाँ अरसलान भाई अपना बैटिंग का रोना करते हुए कि 2 हफ्ते हो गए मेरी बैटिंग नहीं आ रही। भाई इस मैच में अरसलान भाई ओपन करेंगे, सबको मौका मिलेगा। तो रमीज़ भाई बॉलिंग पे, पहले ओवर की पहली बॉल और वाइड से स्टार्ट। एम्पायर की तारीफ में माइक ऑन है आज। अब माइक ऑन है। भाई पहला मैच हम लोग बहुत गंदी तरीके से हार गए, 2-0। पहली बॉल वाइड थी, 1 बॉल 1 रन। पहली बॉल वाइड और ये बहुत तो जना 2 बॉलों पे 1 रन आ चुके हैं अब तक। रमीज़ भाई की अच्छी बॉलिंग। ओ वेल बोल्ड, क्या बोल्ड। रमीज़ भाई की तरफ से बेहतरीन बॉलिंग। 3 बॉलें 1 रन और 1 बोल्ड। 3 बॉलों पे 1 रन। रमीज़ भाई चौथी बॉलिंग कराते हुए ओ वेल बोल्ड। अरसलान भाई फुटबॉल पकड़ते हुए 4 बॉलों पे 1 रन। अब तक का बेहतरीन ओवर रमीज़ भाई की तरफ से। 5वीं बॉल बाय, 4 बॉलें 2 रन। 5वीं बॉल रमीज़ भाई कराएंगे। कैच है वेल फील्ड। 5वीं बॉल पे 6, 5 बॉलों पे 8 रन। 5 बॉलें 8 रन और ये अच्छी बॉलिंग निशान भाई यार। एक ओवर के एंड पे 9 रन। दूसरा ओवर करेंगे हमारे अरसलान भाई।
अरसलान भाई अपने एक्शन पे दूसरे ओवर की पहली बॉल वाइड से स्टार्ट अरसलान भाई का। अरसलान भाई बैटिंग मांग रहे, बॉलिंग तो सही कराओ। दूसरे ओवर की दूसरी बॉल और ये भी वाइड। दूसरे ओवर की तीसरी बॉल और रन हो चुके हैं 11। 6 बॉलों पे 11 रन। दूसरे ओवर की पहली बॉल और ये आएगा 1 रन। दूसरे ओवर की तीसरी बॉल 1 रन। तो दूसरे ओवर की पहली बॉल पे अब तक का स्कोर है 12 रन। दूसरे ओवर की दूसरी बॉल, ओ वेल बोल्ड अरसलान भाई। दूसरे ओवर की 2 बॉलें और 12 रन। अरसलान भाई की अच्छी बॉल, तीसरी बॉल कराएंगे और ये वाइड। 2 बॉलें, एम्पायर 12 रन। इस ओवर में 4 रन आ चुके हैं। अरे आप हाथ ले आए अरसलान भाई यार। कैच छूट गया, कैच छूट गया। 3 पे 5, 3 बॉलों पे 5 रन। वाइड बॉल, 3 बॉलें 6 रन। निशान भाई ये रन आउट। अरे अरसलान रन आउट अभी रह जाता, लेकिन टीम एफर्ट विकेट लेने में कामयाब हुए। अंपायर कितनी बॉलें हो गई? अंपायर कितनी बॉलें हो गई? 3। अभी तक 3 ही है। 3 बॉलें 5 रन। 3 बॉलें 5। दूसरे ओवर में 5 रन अब तक आ चुके हैं। मैंने गलत करा दी। 4 पे 11। दूसरे ओवर की चौथी बॉल, 11 रन आ चुके हैं अब तक। पहला ओवर 9 रन पे ख़त्म होता, दूसरे ओवर में 11 रन है अभी तक। 5 बॉलों पे 12 रन। दूसरे ओवर की आखिरी बॉल अरसलान भाई। अरे बॉल अरसलान भाई। तो 2 ओवर पे 12 और 9 कितने हो गए? 21। तो 2 ओवर पे 21 रन। पहले ओवर में 9 आए, दूसरे ओवर में 12 रन। तीसरा ओवर कराएंगे ज़िशान भाई। हमारे कैप्टन का अच्छा है, पहले बॉलिंग भी कराते हैं, बैटिंग भी लेते हैं, फील्डिंग में भी आगे खड़े होते हैं। बैट भी इनका है, बॉल भी इनकी। और ये अरसलान, ओ अरसलान भाई का, ओ ज़िशान भाई का अच्छा स्टार्ट। तीसरे ओवर की पहली बॉल और कोई रन नहीं। कैच हो सकता था लेकिन पीछे चले गई। 2 पे 0। तीसरे ओवर की बॉल और कोई रन नहीं। 2 ओवर के अख्ताम पे अभी तक 21 रन है। तीसरी बॉल ज़िशान भाई कराएंगे और ये भी अच्छी बॉल। 3 बॉलें डॉट। 3 पे 0 भाई। चौथी बॉल कराएंगे अपनी अरसलान भाई, ओ ज़िशान भाई, तो नाम भूल जाता हूँ मैं उनका। अरसलान भाई बॉल कराएंगे, ओ ज़िशान भाई। चौथी बॉल और ये कैच हो गया। ज़िशान भाई का अब तक का बेहतरीन ओवर। 4 बॉलें कोई रन नहीं। 2 ओवर के अख्ताम पे थे 21 रन और तीसरे ओवर की हो गई 4 बॉलें और अभी तक 21 रन है। अरसलान भाई का बेहतरीन कैच जो कि कैमरे में रिकॉर्ड नहीं हो सका। अरसलान भाई थोड़ा आगे से आपको कैच पकड़ना चाहिए था ताकि आपका रिकॉर्ड तो होता कैच। और ये कैच तो 5वीं बॉल पे कसर पूरी हो गई। 5 बॉलें 6 रन। 2 ओवर 21 रन और 6 27 रन। चलो अरसलान भाई, फील्ड वेल फील्ड है अरसलान भाई। अरसलान भाई यार
7 रन 7। चौथे ओवर का खेल जारी और जैन की पहली ही बॉल पे विकेट। चौथे ओवर का दूसरा बॉल, जैन आए, बॉल किया और अगेन डॉट बॉल। तीसरा बॉल जैन कराने के लिए दौड़ पड़े हैं। खूबसूरत शॉट, 6 रन। जैन आएंगे चौथा बॉल कराने के लिए। जैन के ओवर की अब तक 4 गेंदें हो चुकी हैं, 6 रन आ चुके हैं। जैन आए, दौड़ना शुरू किया, 5वां बॉल किया और बहुत बड़ा वाइड। जैन आए, दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, बॉल करेंगे और एज हुआ बॉल और 1 ही रन बन सकेगा। चौथे ओवर का लास्ट बॉल, जैन ने दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया और खूबसूरत बॉल, 1 रन बन सकेगा। 4 ओवर के इख्तिताम पे 35 स्कोर। 4 ओवर 35 रन। आपके भाई ने 7 रन दिए। ओए नो बॉल। रमीज़ भाई ने अपना स्टार्ट किया और एक 9 बॉल 37 को 36 ना। एक 38, 1 बॉल 38। 2 बॉले 39 रन। रमीज़ भाई का अच्छा ओवर, 2 बॉले 39 रन। वेल बोल्ड। 3 बॉले 39 रन, 39 रन। 5-6 ओवर की बॉल, चौथी आगे निकल गया। 3 बॉले 5 ओवर की 3 बॉले और अब तक का मजमूई स्कोर 40 रन। छक्का। 5-6 ओवर की 4 बॉले 46, 5 बॉले 46 रन, 4 बॉले 46। वाइड बॉल 47। शाबाश लान भाई। 4 बॉले 48 रन। वाइड बॉल 4 बॉले 49, 49 रन। 5 बॉले, चलो सिंगल है। 5 पे 5 49, 5 बॉले 49 रन और बोल्ड कर दिया, बेहतरीन बॉलिंग। तो जनाब हमें 50 ओवर में 5 रन में 50 ओवर का टारगेट मिला है। बैटिंग पे देखते हैं कौन जा रहे हैं हमारी तरफ से। तो मजमूई स्कोर 5 ओवर पर 36 बॉलों पे हमें करने हैं 50 रन। तो दूसरी इनिंग का स्टार्ट, बॉलिंग कराएंगे 7 भाई जो कि हैं यूनिस टेक्सटाइल से। इनको फेस करेंगे हारिस भाई और उनके सामने खड़े हैं वकार भाई। पहली बॉल पे सिंगल। चलो दूसरा भी आएगा यार। 1 बॉल पे 1 रन, 1 बॉल 1 रन। छक्का। तो दूसरी बॉल 6 वक्कास भाई के बैट से। तो 2 बॉलों पे 7 रन। 7 भाई कराएंगे बॉलिंग, 2 बॉलों पे 7 रन अभी तक आ चुके हैं। और ये देखना पड़ेगा सिंगल, 3 बॉले 8 रन।
3 बॉले 8 रन। वकास भाई की अच्छी बैटिंग, हारिस भाई फेस करेंगे साद भाई को। 3 बॉले 8 रन। चौथी बॉल और ये कैच। अरे इधर कैमरा तो घुमाते कैमरा घूम नहीं सकता, जहाँ फिक्स नहीं रहते तो। नहीं घूम सकता है, घूम सकता है भाई, घूम सकता है, बस उसको घूमने में टाइम लगेगा, इतने बाद हमारे पास कैच आ जाएगा। तो 4 बॉले 8 रन, 4 बॉले 8 रन। हारिस भाई हो गए कैच आउट। अरसलान भाई जो रोते हुए अपनी बैटिंग लिए, लो 5 बॉले 9 रन। अरसलान भाई बैटिंग पे जो काफ़ी शोर कर रहे थे, शोर नहीं रो रहे थे कि मेरी बैटिंग नहीं आई, 2 हफ्ते हो गए। साद भाई की 5वीं बॉल, लास्ट पहले ओवर की लास्ट बॉल, सामना करेंगे हारिस भाई और वाइड बॉल। और एक और वाइड बॉल, वाइड पे अच्छी रनिंग अरसलान भाई की। 11 रन हो गया 5 बॉलों पे 11 रन। वाइड पे हो गए ना, वाइड 11 5 11 12 5 बॉले 12 रन। अरसलान भाई का बेहतरीन शॉट, अपनी बैटिंग जो इन्होंने लड़के मांगी थी उसको जस्टिफाई करते हुए 18 रन, 1 ओवर पर 18 रन। अरसलान भाई का जो उन्होंने अपना हक मांगा था उसको जस्टिफाई करते हुए नाइंसाफ़ी, ये नाइंसाफ़ी थी 2 हफ्ते से, अभी ये तो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। यूनिस टेक्सटाइल मिल की तरफ से अब सन्नान भाई बॉलिंग कराएंगे। वकास भाई वाइड बॉल, वाइड एम्पायर का वाइड बॉल का इशारा। एक दूसरे ओवर की कोई बॉल नहीं, वाइड का 1 रन। इस ओवर में कोई बॉल नहीं, 1 रन। और ये भी वाइड, एक्स्ट्रा हाइट, वाइड एक्स्ट्रा हाइट। तो 20 रन भाई, दूसरे ओवर की दूसरी बॉल और 20 रन। सन्नान भाई बॉलिंग पे, वकास भाई फेस करेंगे और एक और 6, शाबाश। तो दूसरे ओवर की पहली बॉल 26 रन, तीसरी बॉल और ये वाइड नहीं, टैली प्लेट बॉडी पे लग चुकी है। तो 3 बॉले 26 रन। सन्नान भाई अपनी चौथी बॉलिंग कराएंगे। वकास भाई का बॉल बाहर, ग्राउंड से बाहर, तो कोई रन नहीं होगा। अब तक का मजमूई स्कोर 26 रन। सन्नान भाई बॉलिंग पे और ये एक सिंगल, रन आउट हो सकता था लेकिन बच गए। 27 रन अब तक का स्कोर, दूसरा ओवर चल रहा है, 27 रन। अरसलान भाई बॉल, 27 रन। और वाइड, एक और वाइड बॉल सन्नान भाई की, तो जनाब 28 रन। चलो अरसलान भाई यार, सन्ना, और ये बाहर जा सकती थी लेकिन बच गई। 2 ओवर के अख्ताम पे 29 रन। अरसलान भाई की अच्छी बैटिंग, 50 का टारगेट है। अब तक का स्कोर 29 रन। 3 ओवर में 31 रन चाहिए। इम्पॉसिबल नहीं है बट अचीवेबल है। तीसरे ओवर की पहली बॉल, सामना करेंगे अरसलान भाई और वाइड बॉल। यूनिस टेक्सटाइल की तरफ से भाई तीसरा बॉलर, मोहम्मद अली नाम है इनका। और ये वाइड, बहुत वाइड, बहुत दूर, लेकिन कोई रन नहीं मिलेगा। तो जनाब तीसरे ओवर की पहली बॉल और मोहम्मद अली अपने रनअप पे, अरसलान भाई वाइड बॉल। मोहम्मद अली की साइड चेंज, देखते हैं हम ये क्या करते हैं भाई। अरसलान भाई, 2 बॉले 31 रन, 2 बॉले 31 रन।
मोहम्मद अली बॉलिंग पे। मोहम्मद अली अपनी तीसरी बॉलिंग कराएंगे, अरसलान भाई बॉलिंग पे और कुछ भी नहीं, सिंगल। 3 बॉले 32 रन। मोहम्मद अली का एक बार फिर साइड चेंज देखना होगा क्या करते हैं। चौथी बॉल तीसरे ओवर की 32 रन और बेहतरीन शॉट। अरे रन आउट हो सकते थे। ओ रन आउट का बेहतरीन चांस और बेहतरीन रनिंग। तीसरे ओवर की 4 बॉलें रन आउट हो सकता लेकिन हुआ नहीं। 4 ओवर 34 रन। 5 में 38, 12 रन चाहिए जीतने के लिए। 2 ओवर का खेल अभी भी बाकी है। बाहर चले तो 2 ओवर पे 12 रन चाहिए। 2 में 12 चाहिए जीतने के लिए। यूनिस चक्साल की तरफ से भाई चौथा बॉलर। 2 ओवर में 12 रन चाहिए। देखना पड़ेगा। सामने है अरसलान भाई। अरसलान भाई सामना करेंगे। पहली बॉल वाइड से स्टार्ट। 39 रन। 3 ओवर कोई बॉल नहीं। 39 रन अरसलान भाई का। अच्छा रन भागो यार। अरे यार एक बॉल आउट। शाबाश, अभी भी जीत सकते हैं। रमीज़ भाई जीत सकते हैं। बैटिंग पे आए हैं रमीज़। अरे यार बॉल चली गई बाहर। 2 बॉले 1 रन जीतने के लिए अभी भी 11 रन चाहिए। अरे नहीं यार, रन आउट का खर्चा लेकिन नहीं हो सका रन आउट। पुअर फील्डिंग, वेरी पुअर फील्डिंग। 3 बॉलों पे 1 रन। अब तक 1 रन आया है सिर्फ। चौथी बॉल कराएंगे यूनिस चक्साल की तरफ से। सामना है रमीज़ भाई। देखते हैं क्या करते हैं भाई। चौथी बॉल और कुछ भी नहीं, सिंगल। अब तक 4 पे 2 रन आ चुके हैं। 10 रन चाहिए 8 बॉलों पे। नो बॉल। अंपायर का नो बॉल का इशारा। नो बॉल भाई। फ्री हिट है। तो नो बॉल, फ्री हिट। 4 बॉल है। वाइड बॉल, फ्री हिट कंटिन्यू रहेगी भाई। वकास भाई सामना करेंगे। 4 बॉल है और ये कुछ भी नहीं। चौथे ओवर की लास्ट बॉल। सामना करेंगे वकास भाई। चौथे ओवर की लास्ट बॉल। 43। 4 ओवर के एंड पे 43। 7 रन। लास्ट ओवर 7 टू विन। भाई बॉल बीटो, भागना है। और ये सिंगल। 5 बॉलों पे 6 रन। 5 बॉलों पे 6 रन। 5 बॉलों पे 6 रन। रमीज़ भाई सामना करेंगे। 5 बॉलों पे 6 रन। अरे यार 4 बॉलों पे 5 रन। अरे बेहतरीन रमीज़ भाई का छक्का। तो जनाब
सीरीज़ जो है वो टाई हो चुकी है। रमीज़ भाई का विनिंग शॉट। थ्री कंसेक्यूटिव विक्ट्रीज। मैन ऑफ द मैच रमीज़ भाई, बहुत आला रमीज़ भाई को मेरी तरफ से बॉल रख लो मेरे पास है। ये उनका 3 कंसेक्यूटिव सीरीज़, 3 हफ्तों से हम लोग चल रहे हैं 3-0। पहला हफ्ता भी सीरीज़ जीते, दूसरा भी खेले और आज तीसरा हफ्ता था तो तीसरा मैच भी, तीसरी सीरीज़ भी हम लोग जीते। तो अभी तक हमारी गुड लक चल रही है। भाई की बैटिंग अच्छी थी लेकिन उसकी रिकॉर्डिंग नहीं हो सकी, पर खैर हो गई। नेक्स्ट डे फिर कल मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत ख्याल रखिएगा और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।